सिंपैथी यानी सहानुभूति। बिफोर यू रीड, आपको पढ़ने से पहले, डू यू थिंक ओनली वेल्थ कैन मेक ए पर्सन हैप्पी एंड हेल्दी, क्या आप सोचते हैं कि केवल पैसा ही मनुष्य को खुश और स्वस्थ रख सकता है? हाउ वुड यू फील इफ यू हैड ऑल द कम्फर्ट बट लिव्ड अवे फ्रॉम योर फैमिली एंड फ्रेंड वेयर नोबडी केयर्ड फॉर यू? यानी कि आपको कैसा महसूस होगा कि आप पूरे सुख सुविधाओं के साथ रहते हो लेकिन आप अपने परिवार और दोस्तों से दूर हो और कोई भी आपका ख्याल न रखता हो? रीड द पोएम टू नो व्हाट द पोएट वैल्यूज मोर, रीड्स और लव एंड सिंपथी। इस कहानी को पढ़िए और यह जानने की कोशिश करिए कि कवि किस चीज़ को ज़्यादा महत्व देते हैं, पैसा, प्यार या सिंपैथी यानी सहानुभूति को। आई ले इन सोरो डीप डिस्ट्रेस्ड, माई ग्रीफ ए पुअर ए प्राउड मैन हियर्ड, ही लुक मी वेरी कोल्ड, ही गेव मी गोल्ड बट नॉट ए काइंडली वर्ड। यानी कि जब मैं दुख और गहरी परेशानी में था तो मेरी व्यथा एक प्राउड मैन यानी कि एक अमीर आदमी ने सुनी, उसने मुझे देखा और उसने मुझे सोना दिया, बट लेकिन दया का एक भी शब्द उसने नहीं बोला। My sorrow passed, I paid him back, यानी कि जब मेरा दुख चला गया तो मैंने उसे उसका दिया हुआ वापस कर दिया। The gold he gave to me, जो सोना उसने मुझे दिया। Then stood erect and spoke my thanks and blessed his charity, तब इसके बाद वो सीधा खड़ा हुआ और मुझे धन्यवाद दिया और मेरी चैरिटी के लिए उसने आशीर्वाद भी दिया। I lay in want and grief and pain, a poor man passed my way, यानी कि जब मैं दुख दर्द पीड़ा और व्यथा में था तो मेरे पास से एक गरीब आदमी गुजरा, यानी कि मेरे रास्ते से एक गरीब आदमी गुजरा। He bound my head, he gave me bread, he watched me night and day, यानी कि वह मेरे पास से जब गुजरा तो उसने मुझे देखकर मेरे सर को दबाया, उसने मुझे खाने के लिए रोटी दिया, उसने मेरी दिन रात एक कर उसने मेरी सेवा की। हाउ शेल आई पे हिम बैक फॉर ऑल ही डिड टू मी, यानी कि मैं उसे कैसे उसके किए हुए कार्य को मैं वापस कर सकता हूँ? ओह गॉड, गोल्ड इज ग्रेट बट ग्रेटर फार इज हेवनली सिंपैथी, हे ईश्वर सोना महान है लेकिन उससे भी महान सिंपैथी यानी कि स्वर्गीय सिंपैथी यानी कि स्वर्गीय सहानुभूति है। इसके लेखक है चार्ल्स मके। आशा करता हूँ आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।